और फ्रेंड्स इसे बोलते हैं डगरा। ये देखिए ये गोल सा, और ये बांस का बना होता है। और इसे जय माता दी। तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। मैं हूं सरिता और बहुत बहुत वेलकम करती हूं आप सबका रांची ब्लॉगर सरिता में। तो फ्रेंड्स मैं बैठी हूं अभी अपने घर में, और ये देखिए क्या है, ये पूरा गेहूं। और ये गेहूं मैंने धोया था तो ये सूख चुका है, और छत पे हो रही है बारिश, तो इस वजह से मैं इसे ले आई हूँ नीचे। और घर में ही डाइनिंग एरिया में बैठ कर मैं इसे साफ़ करूँगी अभी, क्योंकि पूरी बाहर तो बारिश हो रखी है, तो बाहर साफ़ करने का तो कोई मतलब नहीं है। तो बस मैंने सोचा कि यहीं डाइनिंग एरिया में ही रख लेती हूँ और यहीं पे मैं साफ़ करके दे दूँगी। आज तो नहीं, कल पिसवाने के लिए दे दूँगी। अभी तो काफ़ी देर हो गई है। और फ्रेंड्स अभी बज रहे हैं शाम के 5:30, और उसके बाद फिर मैं जाऊंगी खाना पीना बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक और एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। फ्रेंड्स मेरी छोटी सी यूट्यूब फैमिली में आप सभी का वेलकम है। और अभी मैं फटाफट से गेहूँ साफ़ कर लेती हूँ, नहीं तो फिर रात हो जाएगी तो और दिक्कत हो जाएगी। तो चलिए बने रहिए मेरे साथ व्लॉग में। और फ्रेंड्स इसे बोलते हैं डगरा। ये देखिए ये गोल सा, और ये बांस का बना होता है, और इसे हम डगरा बोलते हैं। हम लोग के यहाँ इसे डगरा बोला जाता है, आप लोग के यहाँ पता नहीं क्या बोला जाता है। और ज़्यादातर तो लोग सूप का यूज़ करते हैं गेहूँ साफ़ करने के लिए। तो सूप तिकोना होता है, लेकिन ये बिल्कुल गोल होता है। और मेरे मायके ससुराल में दोनों जगह ये यूज़ होता है। तो बस मैं वहीं से लाई थी बिहार से, और वही मैं यूज़ करती हूँ। यहाँ तो रांची में मिलता नहीं है ये वाला, तो मैं इसे ससुराल से लाई थी और वही मैं यूज़ कर रही हूँ। और इसे मैंने पेंट कर दिया था। वैसे कलर भी यही रहता है, जो ओरिजिनल कलर है वो भी यही रहता है, लेकिन इसे मैंने पेंट कर दिया है ताकि ये अच्छे से मजबूत हो जाए। तो बस इसी से मैं कर रही हूँ अपना गेहूँ साफ़। वैसे तो हमने गेहूं को बहुत अच्छे से धो लिया था, बिल्कुल भी इसमें कुछ भी नहीं था एक्स्ट्रा चीज़। सारे धो के अच्छे से हमने साफ़ कर लिया था इसे। फिर भी पिसवाने से पहले एक बार साफ़ करना ज़रूरी होता है, क्योंकि मन नहीं मानता ऐसे ही डाल देना। तो मैं जब भी पिसवाती हूँ गेहूँ तो कितना भी साफ़ रहे, एक बार फिर से उससे ज़रूर देख लेती हूँ कंकड़ वगैरह, और उसके बाद ही मैं पीसने के लिए भेजती हूँ। और हम लोग रेडीमेड आटा नहीं खाते हैं, खुद से ही गेहूँ को पिसवा के उसी का आटा खाते हैं, और कहते हैं कि ये ज़्यादा पौष्टिक होता है। और ये गेहूँ तो हमें ख़रीदना भी नहीं होता, हमारे गांव से आता है गेहूँ और चावल दोनों ही चीज़। तो गेहूँ अगर वैसे भी अगर गांव से नहीं भी आए तो भी आदमी को पिसवा के खाना चाहिए, क्योंकि ये वाला जो आटा होता है वो चोकर वाला होता है और बहुत ही हेल्थ के लिए अच्छा होता है। और गेहूं साफ़ करने के बाद लगे हाथ मैंने अपनी दाल को भी साफ़ कर लिया था। वैसे तो साफ़ ही था, जब मैंने धूप दिखाया था तो उसे अच्छे से चुन लिया था। फिर भी एक बार मैंने चलनी से निकाल दिया, ताकि जो भी कंकड़ वगैरह हो वो भी अच्छे से निकल जाए। ट्विंकल गिर जाएगा पीछे वो ना, करेगा बदमाशी फिर। और फ्रेंड्स यहाँ पे ट्विंकल साड़ी पहनकर जा रही है अपने स्कूल, क्योंकि यहाँ पे इसके स्कूल में डीसी आने वाले थे रांची के, तो उनके स्वागत के लिए कुछ प्रोग्राम रखा गया था और वहाँ पे ड्रेस कोड था साड़ी। तो ये साड़ी पहन के जा रही है और बड़ी ही क्यूट लग रही थी, इसे संभल नहीं रहा था साड़ी। और यहाँ पे मैं बना रही थी पकौड़े प्याज के। तो मैंने पूरी रेसिपी आपके साथ शेयर नहीं की है, क्योंकि प्याज के पकौड़े तो हर जगह बनते ही हैं
और नॉर्मली सबके घर में बनते हैं, सभी को पसंद होते हैं, तो इसमें कोई वैसी बात है नहीं। बस मैं जो डेली रूटीन है वो आपके साथ शेयर कर रही थी, तो मैंने इस क्लिप को भी डाल दिया। और फ्रेंड्स, आपको अगर डिस्टर्बिंग आवाज़ आ रही होगी मेरे बैकग्राउंड से तो उसके लिए सॉरी, क्योंकि मैंने बताया ही था आपको कि हमारे बगल में काम चल रहा है और छत की ढलाई होने वाली है। एक्चुअली वो छत की ढलाई हमारे ही घर की है, यानी हमारे जो बड़े भैया हैं उन्हीं की हो रही है। तो बस जस्ट लगा ही हुआ है, घर एक दूसरे से बिल्कुल सटा हुआ है, तो पूरी आवाज़ आती है वहीं से। और ये देखिए शटरिंग का काम लगभग पूरा हो चुका है और अब 2 दिन के बाद ढलाई होगा, जो छत है उसकी ढलाई होगी, तो वो मैं क्लिप आपको ज़रूर दिखाऊंगी। और यहाँ पे रात के में हो रही है डिनर की तैयारी और मैंने बनाया था चने दाल का तड़का और रोटी। आदर्श को बहुत पसंद है, अगर उसे रोज़ दिया जाए तो वो रोज़ ही खाएगा, इसलिए 2-4 दिन पर ही वो मांगने लगता है कि मम्मी चने दाल का तड़का बनाइए। और यही एक चीज़ है जिसके साथ वो रोटी खा लेता है, नहीं तो उसे रोटी बिल्कुल भी पसंद नहीं है खाना। पनीर के साथ और इस चने दाल की तड़का के साथ वो रोटी खा लेता है। और यहाँ पे मैं नेक्स्ट डे सुबह बच्चों के लंच के लिए कटिंग करके रख दी थी प्याज और टमाटर, ताकि सब्ज़ी और पराठे और या पूड़ी जो भी दूँ मैं उन्हें तो वो फटाफट सुबह में जल्दी बन जाए, कटिंग में टाइम न लगे। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये छोटी सी वीडियो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, और अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय माता दी।